बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। जैसा कि आपको मालूम है कि मौसम आजकल काफ़ी तेज़ी के साथ बदल रहा है। सर्दी की आमद आमद है और स्मोग भी गाहे बगाहे पड़ना शुरू हो जाती है। तो इस मौसम में आजकल खांसी और गले के मसाइल काफ़ी ज़्यादा सामने आ रहे हैं। गले के मसाइल या खांसी के शिकायत बच्चों में, जवानों में या थोड़े से जो बुज़ुर्ग हैं उनमें, तकरीबन सभी लोगों में आजकल खांसी की शिद्दत और गले की तकलीफ़ बहुत ज़्यादा देखने में आ रही है। गलों के टॉन्सल जो हैं वो फूल जाते हैं, उनमें दर्द रहना शुरू हो जाती है, आवाज़ बैठ जाती है, आवाज़ निकलती नहीं है, साँस लेने में दुश्वारी होती है, खांसी शिद्दत के साथ आना शुरू हो जाती है या खांसी के साथ बलगम आना शुरू हो जाती है या खुश्क खांसी आती है। तो इसके लिए क्या चीज़ इस्तेमाल करनी चाहिए जिसके इस्तेमाल से आपको फ़ौरी रिलीफ़ मिल जाए? तो उसके लिए आपने बाज़ार से किसी भी अच्छे मेडिकल स्टोर से जाना है, वहाँ से आपको मिल जाएगा एक लसानी का तूत स्याह प्लस मलट्ठी सिरप। ये मैं आपको स्क्रीन के ऊपर दिखा भी देता हूँ। इस सिरप को आपने ले आना है और इसका इस्तेमाल शुरू कर देना है। इसमें बच्चों को आपने 1 चम्मच 5 ml का 1 चम्मच छोटा चाय वाला देना है सुबह, दोपहर और शाम। अगर तकलीफ़ की शिद्दत ज़्यादा है तो आप 4 घंटे के वक्फे से भी दे सकते हैं। और बड़ों के लिए आपने 1 बड़ा चम्मच या बड़े 2 चम्मच, अगर तकलीफ़ ज़्यादा है तो उसमें 2 चम्मच आप इसको दे सकते हैं, जिसके इस्तेमाल से आपके गले के जो गुदूद फूले होंगे वो उनमें सुकून हो जाएगा, वो बैठना शुरू हो जाएंगे। खांसी और गले की ख़राश वगैरह आपकी ख़त्म होनी शुरू हो जाएगी। बड़ों के लिए अगर उनको सांस लेने में दुश्वारी पेश आ रही है या उनके गले बहुत ज़्यादा तकलीफ़ में हैं, बहुत ज़्यादा दर्द कर रहे हैं, फूल चुके हैं, खाने पीने में उनको दुश्वारी का सामना करना पड़ रहा है या उनको खांसी के साथ बलगम आ रही है, वो आधा कप नीम गर्म पानी लें। आधा कप नीम गर्म पानी, उसके अंदर इसके 2 चम्मच शरबत के हल करके सुबह, दोपहर और शाम पिएँ। इससे इंशाल्लाह उनको फ़ौरी फ़ायदा होगा। उम्मीद है आज की ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। हमारे चैनल को लाइक कर दीजिएगा, सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अगर आपकी फ़ैमिली में कोई ऐसा अफ़राद है जिसे खांसी का या गले की शिकायत का मसला है तो उसके साथ ये वीडियो लाज़मी शेयर कर दीजिएगा। अपना बहुत सारा ख़्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।